अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल हैं आप सबके। ठीक ठाक हैं और अल्लाह करे आप सब ठीक ठाक हों। अच्छा जी, मैं आज बनाने जा रही हूँ एक स्ट्रॉन्ग सी चाय जो कि हमें बहुत खुशगवार सा एहसास दिलाएगी, स्पेशली सर्दियों के मौसम में जब हमें बहुत ज़्यादा सर्दी और नज़ला ज़ुकाम की शिकायत होती है। तो चलें जी, मैं आपको बताती हूँ इसके इंग्रेडिएंट्स। तो एक कप पानी जो है वो मैंने बॉईल करने के लिए रख दिया है। इसको अच्छी तरह से गर्म करेंगे और इसके साथ ही मैं इधर आती हूँ। इसमें है सौंफ और अजवाइन, एक लौंग और दालचीनी का एक टुकड़ा, थोड़ी सी 1 टीस्पून जो है वो पत्ती है और 2 जो है वो टीस्पून हमारे पास शुगर है। ठीक है, आप कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं अपनी पसंद के मुताबिक। तो अब ये चीज़ें जो है मैं इस गर्म पानी में ऐड कर दूंगी। अब इसको उस वक्त तक पकाना है जब तक इसमें बॉयल आ जाएगा। ठीक है, उसके बाद मैं आपको दिखाती हूँ कि जब बॉयल आ जाएगा तो फिर हम इसमें क्या ऐड करेंगे। ठीक है, ये देखिए जनाब, हमारा कावा जो है वो रेडी है और अब हम इसमें डालेंगे तकरीबन आधा कप जो है वो ताज़ा दूध का, जो कि खुला दूध है। और इसके साथ ही फ्लेवर के लिए हम ऐड करेंगे एवरीडे लिक्विड। ये देखिए, एवरीडे लिक्विड है मेरे पास। अब हम इसमें ऐड कर देंगे ये, और अब हम इसको थोड़ी देर के लिए पकने देंगे। ठीक है जी जनाब, हमारी चाय को बॉईल आ चुका है और अब हम इसको अच्छी तरह से फेंटेंगे और 2-4 बार इसको फेंटने के बाद हमारी चाय जो है वो रेडी है, जिसका कलर और खुशबू ज़बरदस्त है। और आप भी चाहेंगे कि हम इस तरह की ज़बरदस्त सी चाय बना कर पिएँ, जो कि सर्दी के मौसम में हमारे लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। तो चलिए जी, मैं पीने लगी हूँ ये चाय और आप भी बनाने की तैयारी करें और फिर मुझे अपने कमेंट्स में बताएं कि आपकी ये चाय कैसी बनी। ओके, अल्लाह हाफिज़, खुश रहिए, आबाद रहिए, बाय बाय।